क्या सुनसान जंगल है भाई ये। अभी अगर हम 2 या 4 लोग होते, पूरा ग्रुप होता, तो ये जंगल बहुत सुंदर लगता। पर अभी सच बताऊं तो इस जंगल को देख के डर लग रही है। जिस जंगल को देखकर अक्सर मन सुकून से भर जाते हैं, आज वही जंगल मानो एकदम अनजान और डरावना लग रहा था। अपनी पिछली यात्रा के भयानक अनुभव के बाद आज अकेले इस जंगल से गुजरना मानो अपने भीतर के डर से लड़ने जैसा था। तो इस ग्राउंड